वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम निकले हैं बाहर थोड़ा खेत में घूमने फिरने के लिए। आज का मौसम भी बड़ा अच्छा है भाई, क्या किया जाए। ये है हमारा प्यारा प्यारा खेत, हमारा गांव का। भैया के धान बड़ी बड़ बड़े सुत रहा है, लेकिन अब इस मौसम में ऐसा ही चलेगा, धान उगेगा। अरे आओ सब में जाल लग जाए, मकड़ा सब लग गए। चलिए आपको दिखाते हैं थोड़ा सिनेमैटिक शॉट। हेलो गाइस, आज का मॉर्निंग बहुत अच्छा है भाई। और यहाँ पे निकलेगा खत्ता, और देखिए ये खत्ता बड़ा बड़ा है। अभी से हमें पार करना पड़ेगा भाई। कौन देखो पार के लिए भाई, बहुत बड़ा खड्डा है। देखो इसे पार करना पड़ेगा। आज का मौसम बहुत अच्छा है। आई एम जंपिंग। ओ भाई जल्दियो। अरे हमारे एक गांव है, और ये जो है ना, ये पंटर रोड। एक कैमरा मान इधर। ये वो देखिए नदी भाई, है जो कि हिमालय में से आते हैं, तो सीधा समुद्र में जाके मिल जाते हैं। देखिए भाई, ये हमारे गांव का नदी देख सकते हैं आप लोग, कितना सुंदर है। ओहो, माछ नहीं रहा बहन, तो माछ है ना यार। हेलो, ये खेत सब क्या सुंदर है भाई। रोड बना बीच में एक बम रख देवे, पानी भरा दे। ये नदी है, और नदी साइड से हम जा रहे हैं इस मेन रोड की तरफ।